कफ दिखने में बहुत गंभीर बीमारी नहीं होती, लेकिन जब आपको कफ होता है तो बहुत परेशानियों का सामना करना पड़ता है। ऐसे में आप अपनी समस्या से छुटकारा पाने के लिए दवाई का सहारा लेते होंगे, लेकिन आज हम आपको इस वीडियो के जरिए ये बताने जा रहे हैं कि घर में कफ सिरप कैसे बनाएं। दोस्तों, कई बार अगर आपके बच्चे बाजार के कफ सिरप को पीना नहीं चाहते तो ऐसे में आप उनके लिए घर में ही कफ सिरप बना सकते हैं। प्राकृतिक रूप से बने होने के कारण इस कफ सिरप को पीने से किसी तरह का साइड इफेक्ट नहीं होता है। साथ ही दवाइयों से होने वाली एलर्जी का खतरा भी नहीं रहता। तो चलिए हम जानते हैं कि घर में कफ सिरप कैसे बनाएं। कफ सिरप बनाने के लिए जरूरी सामग्री। कफ सिरप को बनाने के लिए सबसे ज्यादा जरूरी है कि आपके पास अदरक, शहद, नींबू और ग्लिसरीन होनी चाहिए। अदरक के गुण। अदरक अपने प्राकृतिक गुणों के कारण ही खांसी में रामबाण का काम करता है। इसके अलावा यह गले में होने वाली सभी प्रकार की समस्याओं को भी दूर करता है। सर्दी लग जाने की वजह से गले की सूजन को कम करने में भी यह काफी असरदार साबित होता है। इसके अंदर पर्याप्त मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट के गुण होते हैं। अदरक में ओलेओरिसिन नामक कंपाउंड होता है। इस कंपाउंड से कफ और सर्दी की परेशानी से छुटकारा मिलता है। साथ ही यह अच्छा एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल भी होता है। शहद के गुण। शहद में वैसे तो कई गुण मौजूद होते हैं। यह स्वास्थ्य के लिए हर रूप में फायदेमंद होता है। इसके अलावा यह गले की समस्या में अपना अहम रोल अदा करता है। यह शरीर को संक्रमण से बचाता है। साथ ही इसके अंदर एंटीमाइक्रोबियल और एंटीऑक्सीडेंट का गुण पाया जाता है। नींबू के फायदे। नींबू में एंटीऑक्सीडेंट के गुण होते हैं। साथ ही इसमें विटामिन सी की पर्याप्त मात्रा होती है। नींबू का सेवन करने से शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता में बढ़ोतरी होती है। कफ सिरप बनाने का तरीका। कफ सिरप बनाने के लिए आपको अदरक, 2 नींबू, शहद और पानी की आवश्यकता पड़ेगी। इसके लिए सबसे पहले अदरक को छीलकर छोटे टुकड़ों में काट लें। इसके बाद नींबू को कद्दूकस करें, यानी कि लेमन जेस्ट को निकाल लें। इसके बाद बर्तन में 1 कप पानी लेकर उसे गर्म कर लें। इस गर्म पानी में करीब 200 ग्राम कटी अदरक डालें और साथ ही उसमें आधा चम्मच कद्दूकस किया हुआ नींबू डालें, यानी कि लेमन जेस्ट डालें। इसको 5 मिनट तक पकने दें। फिर इस मिश्रण को छान लीजिए और इसमें 1 कप शहद मिलाकर दोबारा हल्की आंच पर पकने दें। ध्यान रहे कि शहद डालने के बाद इस मिश्रण को उबालें नहीं। इसके बाद इसके अंदर 2 नींबू का रस डालें। इसके बाद थोड़ी देर उसे धीमी आंच में पकने दें। आंच से उतारने के बाद इस मिश्रण को किसी शीशी में भर दें। इसके इस्तेमाल से आपको खांसी के साथ ही कफ की समस्या में भी जल्द ही आराम मिलेगा। हमें उम्मीद है हमारे द्वारा दी गई हुई जानकारियाँ आपके बेहद काम आएगी। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और हमारे चैनल मेल बिहार को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।